मुन्ना बाइक को कीचड़ में स्पीड से निकालता है तो सारा कीचड़ मुन्नी के ऊपर गिर जाता है। तभी मुन्नी मुन्ना पर चिल्लाने लगती है तो मुन्ना मुन्नी को बाइक पर बैठाकर अपने घर ले आता है और एक सुंदर ड्रेस पहनने के लिए देता है। तभी मुन्नी अपने बॉयफ्रेंड को कॉल करके मुन्ना के घर बुला लेती है और दोनों वहीं पर डांस करने लगते हैं। मुन्ना के सोते ही दोनों मुन्ना की तिजोरी से सारा माल लूट कर ले जाते हैं। फिर रात को वह दोनों होटल में ठहरते हैं तो कलवा बेहोशी की दवा पानी में मिलाकर मुन्नी को पिला देता है और सारा माल लेकर फरार हो जाता है। लेकिन तभी मुन्नी गाड़ी लेकर कलवा को पीछे से ठोक देती है और सारा माल मुन्ना को वापस कर देती है। इस मुन्नी के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो